ये है सोलविन कोल्ड सिरप। इसका प्रयोग सर्दी खांसी जुकाम बुखार में किया जाता है। इसके अंदर होता है पैरासीटामोल जो कि बुखार के लिए होता है, क्लोरफेनिरामिन जो कि खांसी के लिए होता है, और फिनाइलफेरिन इसका भी जुकाम या छाती में कफ जम जाता है उनमें किया जाता है। तो अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी है, आँखों से पानी आ रहा है, नाक बह रहा है, छींकें आ रही हैं, तो यह दवाई दे सकते हैं। यह 1 से 5 साल तक के बच्चे को दी जा सकती है।